हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की इस वीडियो के टॉपिक में गार्डन डेकोर के लिए किस तरीके से सीमेंट क्राफ्ट कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आप लोग के साथ में शेयर करूंगी। वैसे तो मैं पहले भी काफ़ी सारे इस तरीके से सीमेंट क्राफ्ट आप लोग के साथ मैंने शेयर करी हूँ। अगर आप अपनी गार्डन को भी बहुत खूबसूरती के साथ डेकोर करना चाहते हैं, इन चीज़ों को घर पर ही बनाना चाहते हैं, बहुत आसान तरीके से इन चीज़ों को बना सकते हैं, आप अपनी गार्डन को बहुत खूबसूरती के साथ डेकोर भी कर पाएंगे। अगर आप अपनी गार्डनिंग के लिए इस तरीके से बर्ड्स बनाना चाहते हैं, बनाते समय सिर्फ इतना ध्यान रखना है, बनाते समय इसके ऊपर धूप नहीं पड़ना चाहिए जब तक पूरी तरह से कंप्लीट ना हो जाए। अच्छा से जब ये कंप्लीट हो जाए उसके बाद धूप में रख सकते हैं। वैसे तो छोटा बड़ा साइज आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। अगर इससे बड़ा साइज बनाना है, इसी तरह से बड़ा साइज बना सकते हैं। आप अपनी गार्डन को जिस तरीके से भी डेकोर करना चाहेंगे, बहुत खूबसूरती के साथ डेकोर भी कर सकते हैं। गार्डन में जब इन चीज़ों को यूज़ करते हैं, हमारी गार्डन भी देखने में काफ़ी खूबसूरत दिखाई देती है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इस तरीके से बर्ड्स बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी।